गुड मॉर्निंग। सुबह सुबह मेरे पास आए हैं 2 नायका के पार्सल्स। लेट्स अनबॉक्स देम। अभी चल रही थी पिंक नायका सेल, तब मैंने ये सब मंगवाया। ओके, वी गॉट सम स्टफ। ओके ठीक है, इसमें मैंने मंगवाए थे आई गॉट लिटिल ऑफ फोर, तो जितने नेल पेंट पसंद आए सब मैंने ऑर्डर कर दिए। वन इज आउट, सच अ प्रिटी शेड माय यार, सच अ प्रिटी पिंक, जस्ट लुक एट इट, सच अ न्यूड ना, क्यूट, सो क्यूट। क्या ये चारों सेम है? नहीं, सब में अपना अपना शेड है ना। ठीक है, नाइस। फेवरेट सनस्क्रीन, मेरे पापा भी यही यूज़ करते हैं, मैं भी यही यूज़ करती हूँ क्योंकि मेरी स्किन बहुत ऑयली है, लाइक एक्सट्रीम ऑयली। सो वी ऑर्डर दिस। इसका साइज़ छोटा क्यों लग रहा है? हाँ ये छोटी है, इसका साइज़, प्राइस तो सेम ही था, साइज़ छोटा हो गया। Biore UV ऑल द वे। ओके, इसमें लिपस्टिक है, मोस्ट फेवरेट शेड, लाइक दिस इज़ द मोस्ट फेवरेट। एंड इसका स्टे इतना अच्छा है, ये ग्लॉस नहीं है, लिपस्टिक है, बट इसका स्टे, इट स्टेज लाइक, अगर मैं उतारूँ ना तो ये 2 दिन ना उतरे, इतना अच्छा है। इसका कलर इज सो गुड फॉर माई लाइक माई स्किन। जस्ट लुक एट इट, यही सेम शेड है, मैं लगा के हूँ। Formula is so good, so creamy, like just look at it, boom, I really like it.